इश्क की तलाश में क्यों निकलते हो तुम, इश्क की तलाश में क्यों निकलते हो तुम। इश्क खुद तलाश लेता है जिसे बर्बाद करना होता है। कहानी शुरू हुई है तो ख़त्म भी होगी, कहानी शुरू हुई है तो ख़त्म भी होगी। किरदार अगर गालिब हुए तो याद रखे जाएंगे। बहती हवाओं से आवाज़ आएगी, बहती हवाओं से आवाज़ आएगी। हर धड़कन से फरियाद आएगी। भर देंगे तेरे दिल में प्यार इतना कि सांस भी लोगे तो सिर्फ मेरी याद आएगी। उसकी याद हमें बेचैन बना जाती है, उसकी याद हमें बेचैन बना जाती है। हर जगह हमें उसकी सूरत नज़र आती है। कैसा हाल किया है मेरा आपके प्यार ने, नींद भी आती है तो आंखें बुरा मान जाती है। कुछ सही तो कुछ खराब कहते हैं, कुछ सही तो कुछ खराब कहते हैं। लोग हमें बिगड़ा हुआ नवाब कहते हैं। अगर आसमान वाले से आपके रिश्ते मजबूत है, अगर आसमान वाले से आपके रिश्ते मजबूत है तो ज़मीन वाले आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। औकात नहीं है आँख से आँख मिलाने की, औकात नहीं है आँख से आँख मिलाने की। और बात करते हैं हमारा नाम मिटाने की। कुछ लोग मिल के कर रहे हैं मेरी बुराई, कुछ लोग मिल के कर रहे हैं मेरी बुराई। तुम बेटे इतने सारे और मैं अकेला मचा रहा हूँ तबाही। जो भूल गए उन्हें भूल जाने दो, जो भूल गए उन्हें भूल जाने दो। सब याद करेंगे मतलब के दिन तो आने दो।